हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पापस जी टी में। मैं राहुल दोस्तों, आज आपके लिए पोको X6 5G फ़ोन में एक बढ़िया टॉपिक वीडियो लेके आए हैं। तो सिंपली दोस्तों, आज के टॉपिक में बात करेंगे कीबोर्ड पर एंड देन कीबोर्ड के टैप साउंड पे। जैसे दोस्तों हम टाइप करते हैं और उसमें हमें एक साउंड आता है, तो उस साउंड को हम बंद कैसे करेंगे, तो आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे। वीडियो बनी रहिएगा और आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलते हैं टॉपिक की ओर। तो हम अपने फ़ोन में कीबोर्ड को ऑन कर लेते हैं। जैसे मैसेज ऑन करते हैं तो यहाँ से हम कीबोर्ड ऑन कर लेते हैं। देन यहाँ बीच में सेटिंग वाला ऑप्शन शो होता है, इसे टैप कर देना है। देन उसके बाद हमें यहाँ पे सेकंड ऑप्शन परमिशन पे टैप करेंगे। देन उसके बाद थोड़ा स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे हमें ऑप्शन शो होगा साउंड ऑन कीपैड। तो इसे हमें ऑफ ऑन रहेगा तो इसे ऑफ कर देना है। ऑफ करने के बाद दोस्तों आपके फ़ोन में कीबोर्ड साउंड जो होता है वो ऑटोमेटिकली बंद हो जाएगा। तो दोस्तों इसी प्रकार से आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड साउंड को बंद कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।